सो गाइस, आपने क्या कभी सोचा है कि 20 लाख की हायाबुशी बाइक और 4 लाख की मिनी ट्रैक्टर, इन दोनों को जब रस्सी बांध के खींचा जाएगा, जब कौन ज़्यादा पावरफुल होगा? ये तो गाइस वैसे ओबियसली माइंड माइंड पावर की बात है। ये तो वैसे तो ट्रैक्टर जीतेगा। ये क्रेजी एक्स वाई जेड ने ये एक्सपेरिमेंट किया था। वो देखना चाहते थे कि कितनी ज़्यादा देर तक बाइक उनके ट्रैक्टर का मुकाबला कर पाती है। गाइस, ये रस्सी बांध रहे हैं। आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर दी। अगर हमारे चैनल पे नए आ रहे तो मैं गाइस बता दूं कि जल्दी से 200 सब्सक्राइबर करवा दो। बहुत ही मस्त मज़ेदार वीडियो आने वाली है। गाइस, आप लोग देख सकते हो ये बाइक बिल्कुल डट कर सामना किया है, लेकिन बाइक आउट हो ही गई लास्ट में।